गाइस तो मैं स्टार्ट करता हूँ अपना डे 2 ब्लॉगिंग का। और आज मैं आया रोड में और फिर से सीखेंगे स्कूटी और दिखाएंगे आपको मज़ेदार ये वीडियो। नज़ारे हैं गाइस, ये भी बहुत खूबसूरत नज़ारे हैं, जैसे कि आप लाजवाब बेहतरीन एकदम। और यहाँ एक चाचू रथ पे जाते हुए और अभी हम क्रॉस कर रहे हैं ये खूबसूरत ब्रिज जिसके इर्द गिर्द इतनी अच्छी ग्रीनरी है। ब्रिज क्रॉस करते ये गाड़ी और इसके बगल में नहाते कुछ लोग। मतलब कुछ ना कुछ तो दिख ही जाएगा इस मोड़ों के इर्द गिर्द आपको।